Hello students, last time we are discussing about time division multiplexing. So I have explained you that what is multiplexing. Multiplexing is the technique to send the multiple data over a single communication channel. So in this frequency division multiplexing, in time division multiplexing, we used to have different time slot. We are divide the entire communication channel into different time frames, and we are sending the different time slots of different message signal in a single frame, and it will be transmitted over single communication channel. So in that way, time division multiplexing is done. But in this case, we are supposed to use the component of frequency for multiplexing. So frequency division multiplexing is multiplexing technique in which multiple separate information, that is understood that multiplexing is deal with multiple separate information signal, can be transmitted over a single communication channel. Ye to multiplexing hai. This is what we call multiplexing. But thing is, what it is different from time division multiplexing is that by occupying, in previous case, in time division multiplexing, we assign the time frames over which the multiple data signal transmitted. But in this case, the multiple separate information signal can be transmitted over single communication channel by occupying different frequency slot within common channel bandwidth. So how it will be done? So the question is that how it will done? It will occupy different frequency slot within communication channel bandwidth. Okay, so for illustrating the frequency division multiplexing, let us consider three message signal. Suppose this is one of the message signal S1, this is second message signal S2, and this is third message signal S3. Okay, and it is our frequency. We are seeing it in frequency domain. So it is a low frequency signal, it is a message signal, which is also known as baseband signal, band limited signal, and modulating signal. So what we have here, agar hum isko bhejna chahte hain tino ko single communication channel mein, agar humne waise hi isko single communication channel mein send kiya, to kya hoga? To in result ye kuch aisa aayega, kyunki ye low frequency, sabne low frequency component se sab mein. तो ये अगर एक ही कम्युनिकेशन चैनल, अगर इसको साथ में अगर हमने क्या किया, हमने जाने दिया, हमने इसको सेंड कर दिया, तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा. तो इट विल बी डिस्टॉर्टेड एट द आउटपुट, क्योंकि सब ओवरलैप हो गया, ओवरलैप ऑफ सिग्नल. ठीक है, तो इसके लिए क्या करेंगे हम, इसके लिए हम FDM का यूज करेंगे, फ्रीक्वेंसी डिविजन मल्टीप्लेक्सिंग. उसमें क्या करना है, हमने उसमें यही तीनों सिग्नल हम क्या करेंगे, अलग अलग मॉड्यूलेशन करेंगे हर सिग्नल को, और हम क्या करेंगे, एक सिंगल कम्युनिकेशन चैनल के थ्रू भेजेंगे. वो कैसे भेजेंगे, इस तरीके से. जैसे ये फ्रीक्वेंसी है, फ्रीक्वेंसी डोमेन S1, S2, S3, ये तीनों, ये अलग अलग सिग्नल को हम क्या करेंगे, हम फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन करेंगे. लेकिन हर फ्रीक्वेंसी जो होगा, जो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन जो होगी, हर फ्रीक्वेंसी की जो मॉड्यूलेशन होगी, वो अलग अलग कैरियर फ्रीक्वेंसी से होगी. ओके, दिस इज सपोज करो ये अलग अलग कैरियर फ्रीक्वेंसी से हमने क्या किया, इन तीनों सिग्नल को फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन किया. ओके, तो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन जब हम कर लेते हैं, तो हम क्या करते हैं, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन करने का हमारा मकसद क्या होता है, कि हम लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल को हाई फ्रीक्वेंसी सिग्नल में शिफ्ट कर रहे हैं. तो इस केस में क्या होगा, इस केस में ये जो हमारा जो सेंटर फ्रीक्वेंसी थी, जो मैसेज सिग्नल की थी, ये हमारा शिफ्ट हो जाएगा कहाँ, F1 पे. मतलब ये जो पहले 0 पे था, ये F1 पे शिफ्ट हो जाएगा, और ये कुछ ऐसा आएगा. इसकी सेंटर फ्रीक्वेंसी क्या होगी,
F1 पे होगी और ये कुछ ऐसा आएगा और ये इस तरीके से, ठीक है। सिमिलरली इसकी जो होगी, इसकी सेंट्रल फ्रीक्वेंसी क्या F2 है, तो ये शिफ्ट हो जाएगा F2 में, ठीक है। और उसी तरीके से ये जो है, ये तीसरा जो सिग्नल था जो हमने मॉड्यूलेट किया, किससे, इस कैरियर फ्रीक्वेंसी से। दिस आर डिफरेंट डिफरेंट कैरियर फ्रीक्वेंसी, F1 F2 F3 आर डिफरेंट डिफरेंट कैरियर फ्रीक्वेंसी, बट विल बी F1 F2 F3 आर डिफरेंट कैरियर फ्रीक्वेंसी, ओके। सो दिस विल बी समथिंग लाइक दिस, दिस इज F3। तो ये अलग अलग क्या हुआ, अलग अलग हमने डिफरेंट डिफरेंट कैरियर फ्रीक्वेंसी के साथ हमने इसको मॉड्यूलेट किया। और ये जो पहले लो फ्रीक्वेंसी सिग्नल था, जो पहले लो फ्रीक्वेंसी में ही एग्जिस्ट कर रहा था, ये क्या करेगा, ये शिफ्ट हो जाएगा हाई फ्रीक्वेंसी में ही शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका आ गया, ये अलग अलग सिग्नल आ गया। अब आप समझ सकते हैं कि जब ऐसा अगर आ गया तो हम इसको एक ही चैनल बैंडविड्थ में, एक ही जो कॉमन चैनल में हम इसको सेंड कर सकते हैं। कैसे सेंड करेंगे, क्योंकि अलग अलग ये पहले तो ये ओवरलैप कर जा रहा था, लेकिन अब ये क्या है, अलग अलग सेंटर्ड, अलग अलग कैरियर फ्रीक्वेंसी पे अपने अपने सेंटर्ड है, तो एक ही कॉमन चैनल के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, इसको भेज सकते हैं। दिस इज F1 F2 F3, दिस इज सपोज फॉर चैनल 1, चैनल 2 एंड दिस इज चैनल 3, ओके। सो इट इज फ्रीक्वेंसी इन हर्ट्ज। सो ये जो है, ये स्पेक्ट्रम किसका हुआ, दिस स्पेक्ट्रम विल बी ऑफ फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग सिग्नल। तो हमने क्या किया, हमने साइमल्टेनियसली ट्रांसमिट किया सिग्नल को ओवर ए कॉमन चैनल विद द चैनल बैंडविड्थ इज डिवाइडेड इनटू वेरियस सब चैनल। ये सब चैनल है, चैनल 1, चैनल 2, चैनल 3। वी आर डिवाइडिंग द कंप्लीट चैनल बैंडविड्थ इनटू वेरियस सब चैनल, और ये सब चैनल इज कंप्राइजेस ऑफ दिस डिफरेंट फ्रीक्वेंसी स्लॉट फॉर कैरिंग इंडिविजुअल सिग्नल ड्यूरिंग द ट्रांसमिशन, एंड दिस इज F1 F2 F3 आर कैरियर सिग्नल, ओके। सो इन दिस वे, दिस इज द बेसिक प्रिंसिपल ऑफ फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग, क्योंकि बिकॉज आइडियली अगर आप भेजेंगे इसको तो ये ओवरलैप कर जाएगा और नो इन्फॉर्मेशन कैन बी रिट्रीव फ्रॉम दिस। लेकिन जब हम मॉड्यूलेशन करते हैं तो ये जो हमारा जो अलग अलग सिग्नल है वो सेंटर्ड हो जाएगा अलग अलग फ्रीक्वेंसी पे। फिर इसको एड अप कर दोगे आप, ये सबको एड कर दिया तो ये जो हमारा है स्पेक्ट्रम ऑफ फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग, जो है जो इसका स्पेक्ट्रम, ये अलग अलग फ्रीक्वेंसी में हमको दिखेगा, ठीक है। तो अगर हम एक फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग का FDM का ट्रांसमीटर सेक्शन अगर देखते हैं, तो ट्रांसमीटर सेक्शन कैसे दिखेगा इसका, ये सिग्नल 1 है सपोज, सिग्नल 2, सिग्नल 3 हमने सेंड किया कहां पे, अलग अलग सिग्नल है अप टू सिग्नल N। अलग अलग सिग्नल कहां जाएगा फ्रीक्वेंसी डिवीजन मल्टीप्लेक्सिंग के लिए, मॉड्यूलेटर के थ्रू हम इसको इनपुट देंगे मॉड्यूलेटर में, जो कि फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन करेगा अलग अलग कैरियर फ्रीक्वेंसी के, ये मॉड्यूलेटर है, ठीक है। इसमें क्या है, इसमें अलग अलग कैरियर जो फ्रीक्वेंसी होगी वो सबकी अलग अलग होगी, क्योंकि अगर कैरियर फ्रीक्वेंसी अलग नहीं होगी तो वो क्या करेगा, वो ओवरलैप कर जाएगा। तो ये अलग अलग कैरियर फ्रीक्वेंसी होगी हमारी, ठीक है। इधर पे कैरियर जो होगा तो FCN होगा, और ये सब क्या करेंगे, ये सब कहां जाएंगे, एक लीनियर मिक्सर में जाएंगे। लीनियर मिक्सर इज एक्चुअली गिव द आउटपुट हैविंग एलजेब्रिक सम ऑफ ऑल दिस सिग्नल आफ्टर मॉड्यूलेटेड सिग्नल। मॉड्यूलेटेड सिग्नल है ये आफ्टर मॉड्यूलेशन आया, ये दिस इज आफ्टर मॉड्यूलेशन, दिस सिग्नल इज आफ्टर मॉड्यूलेशन, आफ्टर फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन दिस सिग्नल विल बी लाइक दिस, इट विल शिफ्टेड टू हायर फ्रीक्वेंसी रेंज। तो फिर क्या करेंगे हम, लीनियर मिक्सर के थ्रू हमें ये वाला सिग्नल आ जाएगा। तो फॉर लीनियर मिक्सर देन इट विल बी गिव द एलजेब्रिक सम, दिस इज गिव द कॉम्पोजिट सिग्नल, ठीक है। और ये कम्युनिकेशन चैनल, सिंगल कम्युनिकेशन चैनल के ऊपर ये पास होगा, ठीक है। इन द रिसीवर साइड, व्हाट इज इट विल रिफ्यूज, हाउ इट विल लुक इन द रिसीवर साइड, रिसीवर साइड में जो भी मैसेज सिग्नल होगा ये थ्रू अ कम्युनिकेशन चैनल के थ्रू आएगा हमारे रिसीवर में। रिसीवर में कैसे होगा, एक कम्युनिकेशन चैनल जो कॉमन था हमारा, उसी के थ्रू हमने सब सिग्नल को सेंड किया आफ्टर फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड। तो इसमें क्या करेंगे हम, कम्युनिकेशन चैनल होगा
इसके थ्रू हम एक एक करके क्या करेंगे, बैंड पास फिल्टर लगाएंगे। और बैंड पास फिल्टर की जो सेंटर फ्रीक्वेंसी होगी वो क्या होगी, इसकी होगी FC1, जो पहली वाली कैरियर फ्रीक्वेंसी की होगी। तो ये बैंड पास फिल्टर क्या करेगा, इसको हम इस तरीके से समझ सकते हैं, जैसे कोई सिग्नल ऐसा है, ये सिग्नल है। तो अगर बैंड पास फिल्टर हमने पहले वाले में ये लगाया, बैंड पास फिल्टर की सेंटर फ्रीक्वेंसी FC, ये FC1 है सपोज। तो FC1 अगर आपकी सेंटर फ्रीक्वेंसी है बैंड पास फिल्टर की, तो बैंड पास फिल्टर सिर्फ क्या करेगा, इतने को रिट्रीव करेगा, इनको रिजेक्ट कर देगा, ये स्टॉप बैंड में आ जाएगा, ये पास बैंड में आ जाएगा। तो ये क्या आ जाएगा, ये इसके आउटपुट में आ जाएगा, ठीक है। उसी तरीके से अलग अलग बैंड पास फिल्टर हमने यूज करने हैं, उसकी हर किसी की सेंटर फ्रीक्वेंसी क्या होगी, हर किसी की सेंटर फ्रीक्वेंसी उसी की जो मॉड्यूलेशन किया था कैरियर फ्रीक्वेंसी, उसके मॉड्यूलेशन की सेंटर फ्रीक्वेंसी की हमने बैंड पास फिल्टर यूज करना है एट द रिसीवर साइड FCN। तो इससे क्या होगा, ये कॉमन चैनल के थ्रू सिग्नल तो पूरा ये आएगा, ये पूरा कॉम्पोजिट सिग्नल है, दिस इज अ कॉम्पोजिट सिग्नल। तो ये ही कॉम्पोजिट सिग्नल क्या होगा, ये कॉम्पोजिट सिग्नल हर, यहाँ पे भी कॉम्पोजिट सिग्नल आएगा, यहाँ पे भी कॉम्पोजिट सिग्नल आएगा, यहाँ पे कॉम्पोजिट सिग्नल आएगा। इसको फिल्टर आउट करने के लिए कि विच सिग्नल वी आर नीडेड एट फर्स्ट पार्ट, तो कैरियर फ्रिक्वेंसी के अराउंड जो बैंड पास फिल्टर सेंटर्ड हो रहा है, तो ये सिर्फ ये इसको पास करेगा, फिर दूसरा वाला सिर्फ इसको करेगा, तीसरा वाला इसको करेगा, बाकी को रिजेक्ट कर देगा। इस तरीके से हम क्या करेंगे, बैंड पास फिल्टर जो आउटपुट है वो कॉरस्पॉन्डली क्या आएगा, जो भी आपने इनपुट में आपने जो दिया था सिग्नल वही आपका आएगा, लेकिन वो अभी भी सेंटर्ड होगा कैरियर फ्रिक्वेंसी के अराउंड। तो उसको ओरिजिनल सिग्नल लाने के लिए हम क्या करना है, डी मॉड्यूलेटर का यूज करना है। तो यहाँ पे डी मॉड्यूलेटर 1, डी मॉड्यूलेटर 2, ठीक है। तो डी मॉड्यूलेटर 2, डी मॉड्यूलेटर n तक हमने सबको डी मॉड्यूलेट करना है, और डी मॉड्यूलेट करने के बाद हमें सिग्नल 1 आ जाएगा, यहाँ सिग्नल 2 आ जाएगा, और इस तरीके से हमें सब सिग्नल रिट्रीव हो जाएंगे। तो ये जो बैंड पास फिल्टर क्यों लगा है, आपको समझ में आ गया होगा कि हर जो कैरियर फ्रीक्वेंसी, ये बैंड पास फिल्टर वो फिल्टर होगा जो, जैसे हमने यहाँ पे सबसे स्टार्टिंग में कैरियर फ्रीक्वेंसी FC1 लगाया था, हमने क्या किया था, कैरियर फ्रीक्वेंसी FC1 से हमने मॉड्यूलेट किया सिग्नल 1 को। तो सिग्नल 1 को रिट्रीव करने के लिए हम उसी बैंड पास फिल्टर विद द सेंटर फ्रीक्वेंसी ऑफ FC1 उस बैंड पास फिल्टर को यूज करेंगे। तो जो पहला वाला सिग्नल है, सपोज करो ये पहला वाला सिग्नल, तो ये सिग्नल सिर्फ ये आउटपुट में आएगा बैंड पास फिल्टर के, फिर इसको डीमॉड्यूलेट करके हम ओरिजिनल सिग्नल रिट्रीव कर सकते हैं। ओके, तो बैंड पास फिल्टर पासेस द चैनल इंफॉर्मेशन विदाउट एनी डिस्टॉर्शन, इट विल रिजेक्ट ऑल अदर फ्रीक्वेंसी एंड एक्सेप्ट द सिग्नल ऑफ द डिजायर्ड सेंटर फ्रीक्वेंसी। ओके, एंड आफ्टर डीमॉड्यूलेशन वी कैन सेपरेट सिग्नल्स दैट वर एक्चुअली ट्रांसमिटेड ओवर द सेम चैनल। So I hope you understand it. Okay. So thank you very much.